हेलो फ्रेंड्स, मैं इंजीनियर वीरेंद्र विश्वकर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बीर बिल्ड हाउसिंग में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपना घर बनवा रहे हैं और आप कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं किसी कॉन्ट्रैक्टर को। अब होता क्या है, एक्चुअल जब हम कॉन्ट्रैक्ट देते हैं या फिर आप खुद सिविल इंजीनियर है और आप कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं, इस सिचुएशन में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स आती है हमारे कमिटमेंट को लेकर। जो हम कमिटमेंट करते हैं या फिर आप खुद ओनर हो या फिर आप बना रहे हो, ये दोनों के लिए लागू होता है। ये जो मैं आज का वीडियो बता रहा हूँ कि हम जब भी ठेका ले रहे हैं या कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं तब कौन कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना होता है या रखना भी चाहिए। आज हम 5 बातों के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन सी चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर ये गलतियां कर देते हैं आप तो फिर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो जाती है या फिर बाद में दिक्कतें आ जाती है या फिर आपका काम पेंडिंग हो जाता है। तो आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे कि आप किस तरह से सही कमिटमेंट कर सकते हैं और अपना जो भी घर है वो उसे अच्छे तरीके से बना सकते हैं। सीधा हम वीडियो में चलेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले। साथ ही साथ हाउस प्लानिंग का चैनल स्टार्ट हो चुका है, उसे भी आप सब्सक्राइब कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, कार्य कौन कौन से होंगे। कार्य कौन कौन से होंगे, जैसे कि मान लीजिए आपने कॉन्ट्रैक्ट दे दिए है, ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर हुआ है। मैं बात करता हूँ ग्राउंड फ्लोर की, तो ग्राउंड फ्लोर में आपके वर्क जो है वो कौन कौन से होंगे, कौन कौन से वर्क जो है आपको करवाना है। अब ऐसा क्यों, क्योंकि बहुत सारी जगह ये सब अभी अपने अपने एरिया में अपने अपने जोन में कह सकते हैं या स्टेट में अलग अलग कॉन्ट्रैक्टर होते हैं और वहाँ की परंपरा के अनुसार ही उनके वर्क होते हैं। लेकिन जो सामान्यतः है जहाँ प्रॉब्लम आती है, कॉन्ट्रैक्टर अपना वर्क करते हैं, वो अपना मेजरमेंट करते हैं, लेकिन बाद में उनका ये कहना पड़ता है कि हमारे जो भी हैं कॉन्ट्रैक्ट जो हम लिए हैं इसमें पैरापेट वाल नहीं आती जो हम छत के ऊपर बनाते हैं, इसमें किचन नहीं आता, हम सिर्फ एक स्टैंड बना देंगे, बाकी किचन में हम कुछ भी नहीं करेंगे। उसके साथ साथ सामने या कुछ जगह हम टाइल्स नहीं लगाएंगे, ये बात होती है। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा विशेष है, आपको ध्यान रखना चाहिए कि कौन कौन से वर्क होंगे और कौन कौन से नहीं होंगे। सेकंड, आपका बिजली और पानी सबसे बड़ा इशू है कि जो बिजली और पानी रहेगा, जैसे बिजली में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती क्योंकि बिजली का जो बिल है वो ओनर ही पे करता है मैक्सिमम कंडीशन में। ये मैं लगभग अप्रॉक्स जो एक सिंपल होते हैं कंस्ट्रक्शन में उनकी बात कर रहा हूँ आज। देखिए होता क्या है कि अगर मान लीजिए आपका जो घर बन रहा है तो वहाँ पर पानी, क्योंकि ये निर्धारित या फिर तय नहीं होता, ये हमें एग्रीमेंट के समय बात करना होता है और डिसाइड करना होता है कि जो कौन कौन से काम है वो कॉन्ट्रैक्टर के रहेंगे और कौन कौन से हमारे ओनर के रहेंगे। इसमें पानी भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर मान लीजिए आपकी कंस्ट्रक्शन से दूरी ज़्यादा है, जब दूरी ज़्यादा है आपकी तो वहाँ पर ये कंडीशन में रेट ज़्यादा हो जाते हैं, कम हो जाते हैं या पानी की जगह में फिर हमें ऐसा लगता है कि ये जो हैं ये यहाँ पर ओनर का होना चाहिए। तो ये चीज़ें आप बिल्कुल क्लियर कर लें कि ये किसका रहेगा वर्क। ऐसा इस कारण क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है और कन्फ्यूज़न बना रहता है। इसके बाद पैसे कौन कौन सी स्टेज में हमें लेना है, अगर हम कॉन्ट्रैक्टर है तो और ओनर है तो कौन कौन सी स्टेज में देंगे, ये चीज़ पहले से क्लियर होना चाहिए। अगर आपकी जैसे मान लीजिए एक प्लिंथ लेवल हुआ, उसके बाद फिर आपका आ जाता है बीच में ब्रिक वर्क के समय में, फिर स्लैब के पहले, फिर स्लैब वर्क के बाद, तो एक कब हमें कितना पैसा देना है ये चीज़ भी आपके क्लियर होना चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा और अच्छा बेनिफिट मिलता है आपको। फिर इसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो आपका जो क्यूरिंग है यानी कि तराई की प्रोसेस, पानी की जो हम सिंचाई करते हैं घर में, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि कौन करेगा। क्योंकि अगर कॉन्ट्रैक्टर करते हैं तो यहाँ पर एक ये समस्या आती है कि वो प्रॉपर तरीके से नहीं करते। जो ओनर करते हैं तो ओनर प्रॉपर तरीके से करते हैं क्योंकि घर उनका बन रहा है, उनको रहना है वहाँ पर, इस कारण वो प्रॉपर तरीके से करते हैं और बहुत अच्छे से दिल लगा के अपना काम करते हैं कि कितना भी पानी लग जाए मुझे बिल्कुल अच्छे से क्यूरिंग करना है। तो ये चीज़ क्लियर होना चाहिए आपको कि क्यूरिंग जो है वो किसके विभाग में जाएगी या फिर क्यूरिंग कौन करेगा।
ये चीज़ आपको समझ लेना चाहिए। और लास्ट पॉइंट ये है कि कार्य जो है आपका कितने दिन में कंप्लीट होगा, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट। क्योंकि मान लीजिए पैसे अगर हमारे तरफ से डिले हो रहे हैं या फिर हम खुद कॉन्ट्रैक्टर है ऑनर के तरफ से, तब ये बात एक अलग होती है। क्योंकि वहाँ पर जो हमने बात की है कि यहाँ पर जो थर्ड पॉइंट पे मैंने बात किया कौन सी स्टेज में पैसे मिलना चाहिए। अगर आपकी थर्ड स्टेज का यहाँ पर उल्लंघन होता है कह सकते हैं, या फिर वो इसके रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं, तो उस कंडीशन में ये होगा कि आपका जो टाइम ड्यूरेशन है वो कम ज़्यादा होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रखता। लेकिन अगर मान लीजिए आपका हर एक चीज़ परफेक्ट है और आपको ओनर ने दे दिया है कि आपको इतने दिन में वर्क करके देना है, और अगर नहीं करते तो भी दिक्कत की बात है। तो ये चीज़ भी अगर आप खुद कॉन्ट्रैक्टर हैं या फिर आप इंजीनियर हैं या खुद का मकान आप बनवा रहे हैं, तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको ध्यान रखना चाहिए। आज के लिए इतना ही। अगर आप चाहते हैं कि कॉन्ट्रैक्टर की ये सीरीज़ में या फिर मैं इससे और आगे कुछ बताऊं कि किस तरह से आप वर्क ले सकते हैं, कैसे कॉन्ट्रैक्टर बन सकते हैं, कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए सामान्यतः हमें जो एक जनरल बिल्डिंग बनाते हैं हम, तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के और वीडियो मिले तो हमें आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। अगर आपके कुछ सुझाव सजेशंस है तो आप हमें बिल्कुल कमेंट्स करके बताएं। वीडियो कैसा लगा और अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, अब तक के लिए थैंक यू।